السلام علیکم خواتین و حضرات، آپ کے سامنے آپ کے دوست آپ کا بھائی عاطف علی اور خان ایک بندہ تین نام. آج کا جو ٹیوٹوریل ہے بڑے عرصے کے بعد ایک بار میں حاضر ہو رہا ہوں آپ لوگوں کے سامنے. تھوڑا سا ٹائم گزر گیا لیکن آپ لوگوں کے لیے تھوڑا سا یونیک ٹیوٹوریل میں تلاش کرنے کی کوشش کر رہا تھا. آج بغیر مائک کے ہوں اور باہر ایٹماسفیئر بہت ہوا چل رہی ہے لیکن اور کوئی دن ملے گا نہیں کیونکہ اس کے بعد برف اسٹارٹ ہو جائے گی. سو آئی وونٹ ہیو ٹائم ٹو آئی وونٹ ہیو پلیس ٹو گو اینڈ ٹیک پکچرز آؤٹ سائڈ اس اسپیسیفک ٹیوٹوریل کے لیے. ٹیوٹوریل جو ہے وہ آج کا وہ ہے, آپ لوگوں نے ریسنٹلی ایک پکچر دیکھی ہوگی میری, میں نے اپنی بیٹی کی لگائی تھی, ٹال اینڈ وائٹ پینوراما تھا اور وہ میں ٹیکنیک بتانے کے لیے جا رہا ہوں. وہ ہے برزنر ٹیکنیک. رائن برزنر ایک ویری فوٹوگرافر ہے, اس نے ٹیکنیک نکالی ہے کہ بھائی پینوراما جو ہے وہ خالی ہوریزونٹل نہیں ہو سکتا, یہ خالی ورٹیکل کیوں ہوتا ہے, ہم اس کو دونوں کو کمبائن کر سکتے ہیں اور ڈیپتھ آف فیلڈ ایسی دے سکتے ہیں کہ جس میں آپ کا سبجیکٹ جو ہے بڑا انٹیمیٹ ہو, بڑا کلوز ہو اور ساتھ میں یہ بھی ہو کہ آپ کو بیک گراؤنڈ بھی ہے وہ پورا واش آؤٹ نہ ہو, وہ اس طرح کا بلر ہو کہ بہت اپیلنگ ہو اور بہت اس کے اندر سینس آف ڈیپتھ ملے آپ کو اور آپ کا امیج بھی بیسیکلی 3D بن جائے. اب آج جو میں ٹیکنیک آپ لوگوں کو دکھاؤں گا وہ اپنے بچوں کی تصویر میں کھینچوں گا, آپ لوگوں نے ایک دیکھی بھی ہے, وہ تھی 47 امیجز میں نے اسٹچ کیے ہیں سبجیکٹ کے دائیں بائیں, سبجیکٹ کو سینٹر میں رکھا ہے یا رول آف تھرڈ استعمال کریں آپ. تو پہلے جو پکچر لی جاتی ہے اس میں سیٹنگز جو ہوتی ہیں کیمرے کی وہ میں نے بیسیکلی آپ کو میں دکھا بھی دیتا ہوں کہ میں نے اس کے اندر جو کیا ہوا ہے سلسلہ سیٹنگز کا وہ کیسا ہے. اور اس کے لیے پہلی چیز جو میں نے یوز کی ہے یہ کہ میں اس کو کیمرے کو لے کے جاؤں گا اور میں نے اس کے اندر جو سائز ہے پکچر کا وہ میں نے بہت سمال رکھا ہے, میڈیم رکھا ہے, وہ اسی وجہ سے کہ یہ جو ہے یہ آپ لوگوں کو آئی ہوپ کہ نظر آ رہا ہوگا اس کے اندر پروگرام موڈ میں. اور یہ لینس میں یوز کر رہا ہوں 50 کا کیونکہ اس کا اپرچر وائڈنس جو اوپن ہوتا ہے وہ 1.4 پر ہے. 1.885 بھی میں نے یوز کیا ہے, ویسے اس طرح کے پروجیکٹ کے لیے فوکل لینتھ 85 کی بہت بیسٹ ہے. آپ اور بھی فاسٹ لینس یوز کر سکتے ہیں لیکن آپ کو صرف کرنا یہ ہوتا ہے کہ سبجیکٹ جو کھڑا ہوا ہے آپ اس کی آئیز سے پکچر اسٹارٹ کرتے ہیں, لوئسٹ اپرچر پر رکھیں اس کو 1.4 پر اور ساتھ میں تاکہ آپ کا بیک گراؤنڈ بلر بھی آپ کو بہت اچھا ملے اور آپ نے سبجیکٹ کی آئیز سے اسٹارٹ کرنا ہے پکچر لینا. اور آپ نے فوکس جو ہے میں نے آپ یہ دیکھ رہے ہوں گے میں نے فوکس کو شفٹ کر دیا ہے, فوکس یہاں اس شٹر کے ساتھ نہیں ہے, صرف ایکسپوجر ہے, اس کو ایکسپوجر لاک میں نے کرنا ہے, میٹر کرنا ہے اور لاک کرنا ہے اور اس کو بس میں نے پریس رکھنا ہے اور میں یہاں سے اس کو کروں گا آٹو فوکس کو لاک کروں گا اس والے بٹن سے, یہ ڈیڈیکیٹڈ بٹن ہے کینن 60D کے اندر, یہاں پر آپ دیکھ رہے ہوں گے یہ والا, اور میں نے صرف یہ کرنا ہے یہاں سے دونوں کو سنکرونائز کرنا ہے, اس کو پریس رکھنا ہے, یہ آپ لوگوں کو بیپ کی آواز شاید آ جائے یہ, اور پھر میں نے شٹر کو میٹر کرنا ہے اور میں نے آئیز پر فوکس کرنا ہے سبجیکٹ کی اور اس کو میں نے اینٹی یہ اس کو کلاک وائز میں نے اسٹارٹ کرنا ہے پکچر کھینچنا سبجیکٹ کے پاؤں, اور میں نے میرا ڈسٹینس اتنا ہوگا اباؤٹ 8 feet یا 10 feet یا 6 feet ڈپینڈنگ کون سا لینس یوز کر رہے ہیں. 85 mm میں نے 10 feet کا اپروکسیمیٹلی یوز کیا تھا ڈسٹینس, 50 کے اندر اباؤٹ 5 feet 6 feet تاکہ ایک شاٹ میں پورا سبجیکٹ نہ ہو, آپ کچھ حصے کے سبجیکٹ کی آئیز کی بازوؤں کی ٹانگوں کی پکچر لیں گے, سراؤنڈنگ کی پکچر لیں گے اور کوشش کریں گے کہ پورا ایٹماسفیئر بیک ڈراپ میں آ سکے. تو وہ میں آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں کہ میں کیسے لے رہا ہوں وہ پکچر, تو ساتھ ہی رہیے میرے. یہ اب آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہوگا میرے بچے یہاں پر کھڑے ہیں تو میں اپنی بڑی والی بیٹی کی پکچرز لوں گا, آپ کو کیمرے کے اندر میں نظر بھی آؤں گا ساتھ میں, اور یہ کہ تھوڑا سا میں نے اینگل رکھا ہے یہاں پر تاکہ آپ لوگوں کو میں پورا نظر آ سکوں. آبویسلی اس ویڈیو کے اندر تو آپ کو پورا نظر آ رہا ہے کہ فل ہے سبجیکٹ, لیکن آبویسلی میں جب پکچر میں آپ کو دکھاؤں گا تو وہ ڈفرینٹ ہوگا, آبویسلی میں نے سبجیکٹ پورا کور نہیں کروں گا ایک شاٹ کے اندر تاکہ اس کا اس ٹیوٹوریل کا یہ جو افیکٹ ہے یہ ٹیکنیک ہے اس کا اثر ضائع نہ ہو. Thank you.
करीबन 20 के करीब पिक्चर्स ली हैं, 15 से 20 के दरमियान में, अभी तक मैंने गिनी नहीं है। नॉर्मली अब इसका लेंथ पर डिपेंड करता है कौन से लेंस यूज कर रहे हैं, तो आप जो है वो 5 या 6 पिक्चर्स में भी इस इफेक्ट को क्रिएट कर सकते हैं। इस दफ़ा फिर मैंने 5-6 के बजाय थोड़ा सा ट्राई किया कि थोड़ा सा ज़्यादा वो हो, तो अभी मैं दिखाता हूँ आप लोगों को दोबारा, इसके अंदर थोड़ी सी इसकी डिटेल्स वगैरह देता हूँ कि ये कैसे इफेक्ट आपको फील होगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा हवा चल रही है, बहुत ज़्यादा विंडी हुआ हुआ है। तो आई होप आप लोगों को आवाज़ आ रही होगी क्लियर इसमें, क्योंकि आज मैं माइक यूज़ नहीं कर रहा था इसी पर्पज़ के लिए, ये ट्यूटोरियल देने के लिए जल्दी से निकला था बाहर कि ताकि जल्दी से आप लोगों को मैं ये ट्यूटोरियल भी दे सकूँ, बता सकूँ। सेटिंग्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इस टेक्निक के लिए, और कंट्रोल कैमरे के ऊपर बहुत ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट है, किसी भी आप उसके साथ इसको अचीव कर सकते हैं इफेक्ट को और ला सकते हैं। 50 आपका बहुत अच्छा लेंस है, 1.8 पर रखकर जो इसका मैक्सिमम अपर्चर ओपन होता है, आप बहुत ज़बरदस्त टॉल एंड वाइड पैनल पैनोरामा क्रिएट कर सकते हैं, जिससे आपको बहुत एक सेंस ऑफ इंटीमेसी मिलता है इस तरह की पिक्चर के अंदर, और बहुत अच्छा फील होता है, बहुत एक आपको 3D इमेजरी मिलती है। अब मैं आपको इसके बाद नेक्स्ट स्टेप दिखाता हूँ कि मैं पोस्ट प्रोसेसिंग में क्या करूँगा, तो पोस्ट प्रोसेसिंग में भी आपको अंदाज़ा होगा कि भाई मैंने कैसे किस तरीके पर ये पिक्चर ली है। तो जैसा मैंने आप लोगों को बताया कि अब मैंने सारी पिक्चर्स जो है वो यहाँ पर मैं अपने ले आया हूँ कंप्यूटर के अंदर, सेव कर लिए हैं, एंड वी विल मैंने फोटोशॉप ओपन किया हुआ है जैसा आप लोगों को नज़र आ रहा होगा ये, एंड फ्रॉम हियर ऑन आई विल गो ऑन टू फाइल ऑटोमेट एंड फोटो मर्ज। तो फोटो मर्ज में जाने के बाद इसको ऑटो पर ही मैंने छोड़ा है, और मैं आप लोगों को ये बताता हूँ इसके बाद के इमेजेस जो मैंने सेलेक्ट करने हैं इस सारे प्रोजेक्ट के लिए। इट्स अबाउट पहले मेरी कोशिश थी कि मैं 15-16 पिक्चर्स के अंदर इसको चलाऊँ, लेकिन बाद में मैंने मुझे ख्याल हुआ कि आई वॉन्ट टू कैप्चर द होल स्ट्रीट एटमोसफियर, तो इट्स अबाउट लाइक 43 पिक्चर्स हैं ये ऑल टुगेदर, लेकिन बहुत स्मॉल साइज में, सॉरी मीडियम साइज़ के जेपैग में हैं, रॉ में नहीं ली, क्योंकि इतनी सारी जेपैग्स भी जो स्मॉल साइज में भी ये बहुत बड़े साइज़ की बन जाएंगी। ये सारी सिलेक्ट करके मैं ओके प्रेस किया है, और यहाँ पर मेक श्योर करेंगे आप कोई और सॉफ्टवेयर रन नहीं कर रहे हैं अगर आपका कंप्यूटर इतना फास्ट नहीं है, अदरवाइज कंप्यूटर बहुत स्लगिश हो जाएगा, फोटोशॉप क्रैश भी हो सकता है, आपको रीस्टार्ट करना पड़ेगा। विनियट रिमूवल भी क्लिक कर दें, ज्योमेट्रिक डिस्टॉर्शन करेक्शन भी कर दें, लेंस में वैसे इतना तो फील नहीं होगा इसके अंदर। और साथ में ये कि मैं आपको एक चीज़ और बताऊं कि आपने ये सारा काम करने से पहले, इवन पिक्चर्स खींचने से पहले भी आपने जो काम करना है अगर आप चाहते हैं तो आप यू कैन गो राइट हेयर, ये ब्रेंट मैक्सवेल photo.com और ब्रेनिजर मेथड कैलकुलेशन, तो ये कैलकुलेटर एक और फोटोग्राफर ने एक और फोटोग्राफर के लिए, और इसमें आपको ये पता चलता है कि जो है वो आपका आप इसके अंदर इनपुट करते हैं फोकल लेंथ आपने कौन सी यूज़ की है, अपर्चर कौन सा यूज़ किया है, और पिक्सल हाइट जो है एक पिक्चर की वो क्या है और उसकी विड्थ क्या है, और उसके बाद आपको ये मिलता है इफेक्टिव अपर्चर कितना होगा। जैसे मैंने इस इमेज के लिए मैंने पिक्चर्स खींचने से पहले कि इफेक्टिव फोकल लेंथ जो बन जाएगी वो, चूँकि मैं 50 का लेंस यूज़ कर रहा हूँ लेकिन बहुत बड़ा अपर्चर यूज़ कर रहा हूँ 1.4 का, और बहुत सारे इमेजेस कंबाइन कर रहा हूँ, एक पैनोरामा बना रहा हूँ 50 mm के लेंस को यूज़ कर अबाउट 47 पिक्चर्स को मैंने ब्लेंड टुगेदर ओवरलैप किया है ऑल टुगेदर। ये भी मैंने बताया आपको, बताना था लेकिन रह गया, माफ़ी चाहता हूँ उसके लिए, कि पिक्चर्स को ओवरलैप आप थोड़ा थोड़ा हर सूरत करें ताकि उनकी ब्लेंडिंग में आसानी रहे और गैप ना हो। तो अब ये देखेंगे इफेक्टिव अपर्चर जो है सुपर फास्ट 0.55 का अपर्चर है, इंतहाई ज़बरदस्त आपको वो मिलता है इसमें बैकड्रॉप। अब ये देख रहे होंगे कि ये सारे यहाँ पर ब्लेंड इन हो रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता, काफ़ी सारे इमेजेस हैं तो इसमें थोड़ा सा टाइम ज़रूर लगता है। तो मैं आपको इसके बाद आउटपुट के ऊपर लेकर चलूँगा इसकी के हाउ डज इट लुक आफ्टर ऑल दैट। तो अभी आप लोगों ने देख लिया कि ये पैनोरामा जो है वो तैयार हो चुका है इस रफ हालत के अंदर, ये 42-43 पिक्चर्स का पैनोरामा है, इसमें काफ़ी डेप्थ भी है और जो है अपना इसका एफ स्टॉप भी काफ़ी वो है लो है, इसको काफ़ी ओपन है, आई मीन ओपन अपर्चर है। अब इसको मैं एक्चुअल पिक्सल्स में आपको दिखाता हूँ कि देखिए कि फोटोशॉप ने जो फोटो मर्ज यूज़ करके आपको बैकड्रॉप भी बड़ा आउट क्लास मिल रहा है और सब्जेक्ट भी आपको बहुत शार्प मिल रहा है यहाँ पर, और
अब इसको ये तो है रॉ हालत में, अब असल चीज होगी कि मैं इसको क्रॉप करता हूँ और देखते हैं कि ये क्रॉपिंग करने के बाद ये किस जगह पर सबसे बेस्ट बैठेगा, किस रेंज के अंदर इट विल बी बेस्ट। और एक और सॉफ्टवेयर यूज होता है, उसका नाम है माइक्रोसॉफ्ट आइस। माइक्रोसॉफ्ट की वेबसाइट पे अगर आप गूगल पे लिखें जाकर माइक्रोसॉफ्ट आइस, तो दैट कैन वर्क मैजिक एज वेल। मैं आपको भी बताता हूँ इसमें, यहाँ पर उस इस सॉफ्टवेयर का सबसे बड़ा माइक्रोसॉफ्ट आइस का फायदा यह है कि वो खुद ही ऑटो क्रॉप कर देता है। इमेज कॉम्पोजिट एडिटर इसका नाम है। लेट्स सी के यहाँ पर फॉर डाउनलोड फॉर 64 बिट विंडोज एंड इट ऑल्सो डज अ वेरी गुड जॉब ऑफ सेविंग एवरीथिंग। तो हमने अपने तौर पर भी इसको क्रॉप तो कर ही लिया है पिक्चर को, और बैलेंस्ड क्रॉप किया है ताकि सारे एजेस और इसके एरिया सारा कवर हो सके और फिर भी पिक्चर जो आपकी वो अच्छी हो। रूल ऑफ थर्ड्स भी आप अप्लाई कर सकते हैं इफ़ यू वांट टू हैव, इफ़ यू वांट टू गिव अ बॉक्स टाइप शेप टू योर पैनल पैनोरामा। आपने अगर बॉक्स टाइप शेप देनी है, वैसे थोड़ा सा आप ये भी कर सकते हैं इफ़ यू वांट, मैं खुद भी कर सकता हूँ कि बाद में मैं इसके अंदर अगर इस साइड पर मैं ज़्यादा एज देना चाह रहा हूँ या मैं परली साइड पर देना चाह रहा हूँ, या मैं इवन पूरा का पूरा इमेज भी अगर मैं रखना चाह रहा हूँ फॉर एग्जाम्पल, तो ये जो कॉर्नर आप देख रहे हैं, ये वाला कॉर्नर जो खाली रह गया है, तो हम इसको भी वो मैं आपको भी एक सेकंड में बताता हूँ कि टूल यूज कर कर हम कॉपी पेस्ट कर सकते हैं यहाँ पर। तो लेट्स से कि ये एक आइडियल उसमें आ गया है हमारे, थोड़ा सा और इसको मैं अगर कर लूँ राइट अप टू हियर, लेट्स सी हाउ इट विल लुक। हम देखते हैं कि ये कैसा लगेगा। आप एक काम और भी कर सकते हैं कि अगर कंप्यूटर आपको फील हो रहा है कि स्लगिश जा रहा है, आपका कंप्यूटर सही नहीं जा रहा है, तो आप इसको पिकासा में पिक्चर्स को, पिकासा जो है गूगल का, उसमें आप रीसाइज कर लें पिकासा के अंदर, और फिर आप एक अलग फोल्डर में उसको रखकर वहां से फोटो मर्ज में डाल लें, तो तब भी ये चलेगा। अब मैं आपको ये स्टैम्प टूल यूज़ कर कर, ये क्लोन स्टैम्प टूल यूज़ कर कर, और उसके बाद हम ये खाली स्पॉट को भर देंगे, लेकिन पहले मैं हमेशा की तरह इसको इस वाले हिस्से को इसको सेव करूँगा PSD फाइल में, इन केस इफ आई हैव टू गो बैक टू इट, तो ये मेरे पास सेव हो। देख रहे हैं क्योंकि अब आपने देखे मैंने पिक्चर्स को रीसाइज भी किया है, इनफैक्ट उसके बावजूद भी इसकी क्वालिटी, डेप्थ, ये सारी चीज़ें बहुत अच्छी हालत में है, और आप बहुत बड़ा प्रिंट आउट इसका ले सकते हैं। इवन अगर मैं क्रॉप करना चाहूँ यहाँ से भी, तो आई कैन डू अ वेरी वेरी फैंटास्टिक क्रॉप। अगर यहाँ से करूँगा देन आई वॉन्ट नीड, प्रॉब्ली आई माइट जस्ट नीड अ टाइनी बिट ऑफ क्लोन स्टैम्प। लेट्स सी इफ आई गो दिस मच क्लोजर। तो ये ब्राजिनर टेक्निक जो है, और अब ये देख रहे हैं कि मैं आई एम गोइंग नॉट गोइंग ओनली वाइड, आई एम गोइंग टॉलर एज वेल। और ये सिर्फ इसी टेक्निक का कमाल है कि आपको इतनी आउट क्लास डेप्थ ऑफ फील्ड भी मिल रही है, आपको बैकग्राउंड ब्लर भी मिल रहा है, बोके भी मिलेगा आपको, और आपको शार्प सब्जेक्ट भी मिलेगा इसके अंदर इसी टेक्निक की यूजेज की वजह से। अब मैंने रूल ऑफ थर्ड्स इस इमेज के अंदर अप्लाई किया है, थोड़ा सा इसको मैं फोरग्राउंड और भी दे दूँ, एंड लेट्स क्रॉप इट दिस वे एंड लेट्स सी नाउ हाउ इट लुक्स फिट स्क्रीन। तो आप देख रहे होंगे कि कंपैरेटिवली एक स्क्वायर टाइप पैनोरामा बना है, और इसको भी मैं कॉपी के तौर पर सेव कर लूँगा अलहदा, तो मेरे पास फिर दोनों ऑप्शन मौजूद हो जाएंगी। 40 ये हो गया, अब इसको मैं जेपैग में सेव करूँगा, JPG में।
close this out and reopen it. अब आप देख रहे होंगे कि वो जो jagged edges हैं ये वाली, ये यहाँ पर जहाँ पर cursor है, mouse है, इसको हम जो है वो stamp tool use करेंगे, clone stamp, and we'll go from there. मैं थोड़ा सा soft brush रखता हूँ, थोड़ा सा बड़ा brush, और ये जो pattern लिया यहाँ से, and then fill it out. तो वो रोड का पार्ट बन जाएगा साथ में ही. एक मरतबा इसको और क्लोन को, दैट्स इट. तो ये अब आपका पैनोरामा, बहुत ज़बरदस्त पैनोरामा आपका तैयार हो गया, जो कि विड्थ में भी है, लेंथ के अंदर भी है. दोबारा आपको मैं बड़ा करके दिखा रहा हूँ, और आप देखेंगे कितनी डिटेल्स मौजूद हैं सब्जेक्ट के अंदर भी, और एजेस थोड़ा सा आप ये आपको नज़र आ रहा होगा, बैकग्राउंड ब्लर भी आउट क्लास है, और आप इसको बहुत बड़ा प्रिंट आउट भी करवा सकते हैं. आपको पिक्चर के अंदर एक बड़ी बहुत फैंटास्टिक आपको इसके अंदर क्वालिटी मिल रही है, पिक्चर के अंदर डेप्थ ऑफ फील्ड भी मिल रही है. और आपने ये 50 का लेंस मैंने यूज़ किया है, तो आप भी इसी 50 के लेंस को यूज़ कर सकते हैं. ये थोड़ा सा रेड यहाँ नज़र आ रहा है, मैं देखता हूँ कि अगर मैं इसको भी क्लोन स्टैम्प कर लूँ, ऑन द आई कम अप विद मे बी इट विल वर्क दिस वे आउट. Maybe I'll have to change the brush a little bit. और अगर ये वाला काम नहीं चल रहा है तो then I'll just simply crop it. क्योंकि मेरे पास सैंपल करने के लिए जगह बहुत थोड़ी सी थी. थोड़ा सा और इसको मैं ले जाऊँ यहाँ पर इक्वेशन बराबर करने के लिए. अभी देख लेते हैं कि अगर मैं इसको फ्लिप करूं तो इमेज के अंदर कितना फर्क पड़ता है, कोई इसके अंदर डिफरेंस पैदा होता है इमेज के अंदर. अब पूरी डिटेल्स इन डेप्थ आपको नजर आ रही हैं. अब मैं अपना वाटरमार्क इसके अंदर अप्लाई करूंगा, एंड मैं हमेशा वाटरमार्क का जो है फाइल वो निकाल कर उसको साइड पर कर देता होता हूँ. अगर आप अपनी पिक्चर को रीसाइज कर लेंगे पिकासा में, तो उसका फ़ायदा ये होगा कि आपके प्रोसेसिंग टाइम बहुत कम लगेगा, वरना अदरवाइज इट कैन इवन विद 42-45 पिक्चर्स, 47 पिक्चर्स में इट कैन टेक अ लॉन्ग टाइम, मे बी समटाइम्स डिपेंडिंग ऑन द कंप्यूटर, कंप्यूटर कितना फास्ट है, दो तीन चार घंटे भी लग सकते हैं इसके अंदर. तो अगर आप रीसाइज कर लेंगे तो इट विल बी इमीडिएट. ये मुझे मैंने पहले मेंशन नहीं किया, लेकिन दोबारा आपको मेंशन कर रहा हूँ कि रिसाइज कर लेंगे तो उसका बहुत फ़ायदा होगा. मैं देखता हूँ इसको अगर मैं थोड़ा सा शार्पन कर लूँ, एंड लेट्स सी के शार्प करके इमेज को, ऑल द जरूरत नहीं है, लेकिन जस्ट फॉर माय ओन सेटिस्फेक्शन कि मैं इसको थोड़ा सा अडेप्टिव शार्पनिंग, आउटपुट स्ट्रेंथ थोड़ी सी, स्ट्रक्चर इसका वो करूँ, कॉन्ट्रास्ट एंड और फोकस को थोड़ा सबसे ज़्यादा करूँ, एंड लेट्स सी. यहाँ पर इसका प्रीव्यू भी हमें मिल रहा है, ऑन और बिफोर. अब आपको नजर आ रहा होगा कि ऑन और बिफोर वाले हिस्से में ये आप देख रहे होंगे थोड़ा सा स्लाइटली ब्लर्ड है, ये डिटेल्स इसकी एनहेंस हो गई हैं. यहाँ पर देखते हैं कि ये कैसा रहता है. और सबसे बड़ा फ़ायदा NIK के फिल्टर्स या कोई भी फिल्टर्स यूज़ करने का है कि आपका एक्सेप्टेड लेयर तैयार होता है, तो आप यू कैन सेफली रिवर्ट इट बैक, यू कैन गो बैक टू द ओरिजिनल. अब ये हमारा एक ज़बरदस्त स्क्वायर्ड शेप टॉल एंड वाइड पैनोरामा रेडी हो चुका है, और ये तो ऑप्शन वन था. अब हम ऑप्शन टू की तरफ भी जाते हैं कि ऑप्शन टू हमारे पास कैसा रहेगा अगर हम सिर्फ और इसको ब्रॉडन करना चाहें, वाइडन करना चाहें, तो क्या उसकी ऑप्शन है हमारे पास कि नहीं है.
तो अगर मैं पैनोरामा करना चाहूँ ऐसे तो तब कैसा रहेगा? थोड़ा सा मैंने इस साइड पर जो है लेफ्ट साइड पर थोड़ा सा ज़्यादा ब्रॉड कर दिया है इसको, तो इफ़ आई वॉन्ट टू गिव फील ऑफ दैट, लेट्स से इसको भी मैं जेपेग में सेव करता हूँ, आई विल जस्ट गिव इट अ नेम कॉपी। क्योंकि ये भी काफ़ी बड़ी फाइल होगी, और वही हम स्टैम्प टूल यूज़ करेंगे और सैम्पल करेंगे रोड को। सिर्फ मैं ब्रश का चेंज कर दूंगा थोड़ा सा, और साइज़ बड़ा कर दूंगा यहाँ पर, एंड दैट्स इट, विल सी। ये क्लोन स्टैम्प रेडी हो गया है, शार्पनेस डिटेल्स वगैरह वो ही है जो पहले थी, थोड़ा सा वाइडर इमेज हो गया है। तो आप ऐसा, और ये लार्ज फॉर्मेट का जो कैमरा होता है वहाँ से आपको उस तरह के कैमरे से आप इस तरह की इमेजरी कर सकते हैं, इतने बड़े फॉर्मेट की, इतने बड़े साइज़ का पैनोरामा आप क्रिएट कर सकते हैं। तो आपको ये फील होगा, देखिए कि आपका सब्जेक्ट जो है वो छोटा नहीं है साइज़ में, वरना जिस फोकल लेंथ से मैंने लिया है उसमें सब्जेक्ट बहुत छोटा हो जाता है और इतनी डिटेल्स नहीं आ पाती, और इतना इतने उसके अंदर आपको बैकग्राउंड ब्लर, इतना आउटलास्ट नहीं मिलता है जो आपको इस इमेज के अंदर फील हो रहा है, या आपको इस इमेज के अंदर फील हो रहा है। हम वही टूल मैं यूज़ करूँगा, गूगल का, गूगल NIK का शार्पनर प्रो, एंड आउटपुट शार्पनर यूज़ करूँगा ओवरऑल इमेज को मज़ीद ब्रॉडन करने के लिए। लेट्स सी के इसका कैसा रिजल्ट निकलता है। अडैप्टिव शार्पनिंग एंड आउटपुट शार्पनिंग, स्ट्रक्चर, लोकल कॉन्ट्रास्ट एंड फोकस को थोड़ा सा और ज़्यादा कर दूँगा यहाँ पर। अभी करके देखते हैं कि ये कैसा रिजल्ट आ रहा है इसका। अगर ये तो ओवर हो गया बहुत ज़्यादा शार्पनिंग, तो हमारे पास ऑप्शन मौजूद है, हम इसको डिलीट करते हैं एंड आई विल री अप्लाई इट अ लिटिल बिट मोर, क्योंकि मेरी मर्जी की शार्पनिंग नहीं हुई है इसके अंदर, ओवर शार्पन हो गया या ओवर फोकस्ड हो गया। हम इसको रीसेट करते हैं एंड विल स्टार्ट ऑल ओवर अगेन शार्पनिंग के लिए। मैं कंट्रोल पॉइंट भी यूज़ कर सकता हूँ, मेरा मेन मकसद जो है वो सब्जेक्ट को थोड़ा सा और शार्पन करना है, फेस को, एंड स्ट्रेंथ थोड़ा सा ये ज़्यादा कर दी, और ये जो एज है स्पेशली इसको मैं थोड़ा सा और ज़्यादा करना चाह रहा था। ताकि डिटेल्स जो हैं वो पूरी मिल सके, एंड लास्टली इन द क्लाउड्स। अब हम देखते हैं कि हमारा रिजल्ट कैसा रहता है इसका। मैं इसकी ओपेसिटी को मैन्युअली एडजस्ट किया, दिस इज एग्जैक्टली वेयर आई वांटेड टू बी, 44% मैंने इसका वो कर दिया है ओपेसिटी। तो इमेज जो है वो रियलिस्टिकली शार्पन भी हो गया है और अच्छा भी लग रहा है, बुरा नहीं लग रहा है। इसको वी विल लीव इट द वे इट इज, और तो अब आप लोगों ने ये देखा कि पैनोरामा इसका पूरा रेडी हो चुका है, तैयार हो चुका है। इसके ऊपर भी मैं अपना वाटरमार्क लगाऊंगा, इसी तरह आप लोग भी लगा सकते हैं इसको, थोड़ा सा वाटरमार्क को रीसाइज करूंगा मैं, एंड विल बी गुड टू गो। फोकल लेंथ जो मैंने इसके लिए कैलकुलेट की थी मैं आप लोगों को भी दिखा भी देता हूँ।
सारी मैंने पहले भी दिखाई है आपको उसी वेबसाइट से ही कि वो कैसी फोकल लेंथ है। पहले मैं इसको वाटरमार्क को बैलेंस कर लूँ एंड देन वी विल गो फ्रॉम हियर। देयर वी गो। ब्रेनिजर मेथड का कैलकुलेशन तो इफेक्टिव अपर्चर जो है जो जिसके ऊपर मेरी नज़र थी और फोकल लेंथ जो होगा वो इस कैलकुलेशन के साथ बनता है 0.3 का अल्ट्रा का भी अल्ट्रा अल्ट्रा वाइड और इतनी शार्पनेस आपको नॉर्मली और डिस्टॉर्शन मिलती है बहुत और इतने ज़बरदस्त मेथडोलॉजी से आपको जो पिक्चर आ रही है उसकी आउटपुट बहुत अच्छी है। इफेक्टिव फोकल लेंथ यहाँ पर ऑल टुगेदर अगर मैं इसके फ्रेम के साइजिंग वगैरह भी डालूँ तो 13.6 यानी कि 13 mm का 13.6 mm का लेंस बेसिकली ये बन गया है और इफेक्टिव अपर्चर बन गया 0.38 का अल्ट्रा फास्ट सुपर फास्ट अपर्चर है और अल्ट्रा वाइड एंगल का ये लेंस हो गया है। तो ये था टोटल आज का ट्यूटोरियल जो था वो ब्रेनिजर ये ब्रेनिजर या ये ब्रेनिजर मेथड जो है ये इसके हवाले से है और बहुत इंटरेस्टिंग टेक्निक है। आप लोग ट्राई कर सकते हैं डिफरेंट लेंसेज के साथ भी ट्राई कीजिए। सिर्फ ये कि फोकल लेंथ अगर फिक्स्ड हो और जूम्ड इन हो तो इसमें आपको बहुत ज़बरदस्त किस्म की बैकग्राउंड ब्लर मिलता है आपको जैसे मैं आपको दोबारा दिखा रहा हूँ और डेप्थ मिलती है पिक्चर के अंदर आपको और बहुत अट्रैक्टिव पिक्चर बन जाती है। और अभी ये कि मैंने इसके अंदर कोई और नॉइज रिडक्शन वगैरह कोई चीज़ अप्लाई नहीं की है कोई और इफेक्ट्स वगैरह नहीं डाले हैं चाहे तो मैं डालने को डाल भी सकता हूँ इसके अंदर कि अगर मैंने कहा ना इसको लेट्स सी के अगर हम इसका HDR करते हैं तो हाउ विल इट लुक इन HDR कि HDR में ये कैसा लगेगा। तो दैट विल बी समथिंग इंटरेस्टिंग टू सी ये डिटेल्स वगैरह इसकी अगर एनहांसमेंट है लेकिन काफ़ी बड़ा इमेज रीसाइज करने के बाद भी फ़ायदा सबसे बड़ा ये है कि अगर आप स्मॉलर साइज में ये पिक्चर ले रहे हैं कि आपका प्रोसेसिंग टाइम बचता है और फिर इफेक्टिवली जो इमेज जो ये बनते हैं सारे मिलकर ये कितना बड़ा इमेज बनता है सारी चीज़ों से और बहुत इंटरेस्टिंग रहता है और प्रिंट आउट में भी ये बहुत मज़े का रहता है। अमूमन मैं इसके HDR FX Pro के जो हैं वो प्रीसेट्स नहीं यूज़ करता हूँ। मैं अपने ही इफ़ेक्ट देने की कोशिश करता हूँ किसी भी इमेज को इसके अंदर। तो आपको याद होगा मैंने लास्ट टाइम भी ट्यूटोरियल इसी हवाले से ही दिया था HDR के हवाले से ही जो था HDR हाउ एंड वाई तो उसमें अभी उसका पार्ट टू भी मैंने लेकर आना है लेकिन ये बीच में ये आ गया था तो वो क्योंकि वो ट्यूटोरियल सिर्फ जो है वो इसके HDR FX Pro के ऊपर ही होगा। ये खुद अपनी जगह पर बहुत एक इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है बहुत अपीलिंग सब्जेक्ट है। मैं इसको बहुत नेचुरल लुक देना चाह रहा हूँ इसको ओवर सेचुरेट या किसी हवाले से इसको मैं वो नहीं कर रहा हूँ कि ये फेक लगे या ये इसको देखने वाले को इसका मज़ा ना आए। तो अभी डिटेल्स इसकी बैलेंस्ड है ड्रामा इसका बैलेंस्ड है। यहाँ पर आई फील के इसका ड्रामा जो है काफ़ी बेहतर मुझे फील हो रहा है लग रहा है और यहाँ भी मैं कंट्रोल पॉइंट्स यूज़ कर सकता हूँ। नाइकी का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि ये कंट्रोल पॉइंट्स टेक्नोलॉजी यूज़ करते हैं जिस तरह नाइकॉन का भी कैप्चर NX2 जो है वो यू पॉइंट कंट्रोल पॉइंट्स जो है उसकी वजह से बहुत इफेक्टिव है और लोगों को यूज़र्स को बहुत यूज़र फ्रेंडली लगता है। तो अब हम ये देखते हैं कि ये मैंने बेसिक सेटिंग्स की हैं इसकी HDR की कि कैसा लगता है इट्स जस्ट फॉर द लुक ऑफ इट वरना अदरवाइज मैं फील कर रहा हूँ कि जो इमेज अभी तक बन गया HDR से पहले दैट इज़ गुड ऑन इट्स ओन। तो थोड़ा सा मैंने इन्हेंस किया डिटेल्स ज़रा ज़्यादा और अच्छी होगी तो ये बुरा नहीं लग रहा है। अब आप ये देखेंगे कि ये यहाँ पर जहाँ जहाँ बाकी रह गए नॉइज़ रिडक्शन का तो इमेज नॉमिक का मैं फिल्टर यूज़ करता हूँ ये इमेज नॉमिक नॉइज़ वगैरह। तो अब ये देखते हैं कि ये कैसा रहता है इसको लैंडस्केप पर ही मैंने रखा हुआ है एंड डिटेल्स शार्पनिंग को मैं लो कर देता हूँ इसको थोड़ा सा ऑटो कर देता हूँ एज जो है एजेस को स्मूदन करने के लिए और कॉन्ट्रास्ट को भी थोड़ा सा बढ़ा दिया है। कलर नॉइज़ और ल्यूमिनस नॉइज़ अब ये हम देख लेते हैं यहाँ पर थोड़ा सा शार्पनेस को रिड्यूस करूँगा और एंड नॉइज़ लेवल को इंक्रीज़ कर दिया कि जो नॉइज़ है सिस्टम उसको सेंस करिए कि नॉइज़ काफ़ी ज़्यादा है।
अब ये देखते हैं कि कैसा लगता है फाइनल इमेज जो है। परफेक्ट, बहुत अच्छा है। मैं इसके बाकी वाइब्रेंस और सिचुएशन वगैरह और करके देखता हूँ। थोड़ा सा लास्टली जो मैं दोबारा एक रीचेक करता हूँ, तो छोटा सा कि ब्राइटनेस कंट्रास्ट वगैरह इंक्रीज कर कर कितना डिफरेंस आ जाता है। द वे इट इज फैंटास्टिक। तो ये था आज का हमारा ट्यूटोरियल इस हवाले से कि टॉल एंड वाइड पैनोरामा जो है वो बाय यूटिलाइजिंग ब्रेनिजर मेथड जो है, ब्रेनिजर मेथड को यूज कर कर हमारा पैनोरामा कैसा रहेगा। तो इसके साथ ही आप लोगों के जहन में कोई क्वेश्चंस हो तो ज़रूर आप पूछिएगा कमेंट्स के अंदर हमेशा की तरह। और अगर आपको अच्छी लगी है, टेक्निक समझ में आई है और कोई इम्प्रूवमेंट बताना चाहें तो प्लीज़ हर सूरत बताइएगा। बहुत खुशी होती है मुझे हमेशा जानकर और उसमें इम्प्रूवमेंट पैदा कर कर मेरा ही फ़ायदा होता है। ऑब्वियसली हम सब, बल्कि एक्चुअली हम सबका फ़ायदा होता है इसमें। तो अगले ट्यूटोरियल तक के लिए इजाज़त, फिर आप लोगों से इसी चैनल पर रहिएगा हमेशा की तरह। आप लोगों से बात कर कर मिलकर हमेशा की तरह बहुत खुशी हुई। दुआ में याद रखिएगा, मिलते हैं फिर एक छोटी सी ब्रेक के बाद। अल्लाह हाफिज़, खुदा हाफिज़।